हेलो दोस्तों, आज मेरे घर में मछली बनी है। देख सकते हैं, आज मैं मछली खाऊंगी और मिर्चाई और चावल लिए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अभी तक मेरा पेट नहीं भरा है। मैंने और चावल मंगाए थे। बहुत ज़ोर से भूख लग गया था, मैंने और चावल मंगाए हैं। और हाँ दोस्तों, मैंने आम भी लाए हैं, वो लास्ट में लेंगे, वो भी आप लोग को दिखाएंगे। वीडियो में बने रहिए एंड तक। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। यह आम है जो मैंने बाज़ार से लेकर आया था, वही खा रहे चावल के साथ।
खत्म दोस्तों, फिनिश। ये देखिए मेरा प्लेट खाली हो गया, पूरा का पूरा मैंने खा लिया, मेरा पेट फुल हो गया। थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए। ऐसे वीडियो डेली देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और ज़रूर से ज़रूर शेयर करें सभी दोस्तों में। ठीक है, बाय।